अरे ये तो चिंकू और पिंकी जा रहे हैं। अरे तुम कहाँ इस भिखारी के साथ में रह रहे हो? देखो मेरे पास कितनी शानदार कार है, तुम ये भिखारी का साथ छोड़ दो। ये पिंकू ने सही नहीं किया। आज मैं ऐसी गाड़ी बनाऊंगा जिसे देखने के बाद पिंकू भी खुश हो जाएगा और सब लोग चौंक जाएंगे। मैं लकड़ी को अच्छी तरीके से घिसने के बाद में इसकी अच्छी तरीके से कटाई कर देता हूँ। इसके अंदर मैं लकड़ी के अंदर होल को निकाल देता हूँ। पता नहीं ये अमीर लोग ऐसे क्यों होते हैं, गरीब लोगों का क्यों मजाक उड़ाते हैं, इनको पता नहीं क्या मजा आता है मजाक उड़ाने में। मैं अच्छी तरीके से लकड़ी को फिटिंग कर देता हूँ कुछ इस टाइप से। मैं इस गाड़ी के अंदर टायर को भी फिटिंग कर देता हूँ। जब तक दोस्तों ये गाड़ी तैयार हो रही है, आप लोग वीडियो को एक लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। देखिए दोस्तों प्लीज। दोस्तों ये गाड़ी मैंने बनाई है, आप लोगों को ये गाड़ी कैसी लगी कमेंट में जरूर बताएं।